प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 14 अक्टूबर को मोकामा आ रहे हैं और पटना विश्वविद्यालय के कार्यक्रम में शामिल होने के बाद सीधे वो मोकामा टाल पहुंचेंगे और यहीं पर वे एक विशाल जनसभा को भी संबोधित करेंगे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मंच बनाने की सारी तैयारियां पूरी की जा रही है। हालांकि कल बारिश होने के कारण कुछ अव्यवस्थाएं फैली है, लेकिन इसके बावजूद सामने इसी मंच से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 14 अक्टूबर को सभा को संबोधित करेंगे। उनके साथ बिहार राज्यपाल सत्यपाल मलिक, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, बिहार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सहित कई नेता मौजूद रहेंगे और 3 बड़े बड़े पंडाल बनाए गए हैं जहां पर कि लोगों के बैठने की व्यवस्था की जा रही है। और इस हिस्से में भी अभी पंडाल को बनाने का काम जारी है। कल की यदि बारिश नहीं होती तो कल ही यह पंडाल बन गया रहता। और भाजपा नेताओं की माने तो करीब 1.5 लाख से अधिक लोग प्रधानमंत्री मोदी की सभा में शिरकत करेंगे। कार्यक्रम भले ही सरकारी हो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी इस कार्यक्रम के सहारे मगध, मिथिलांचल और दूसरे इलाकों में अपने विस्तार का भी प्रयास कर रही है। फिलहाल प्रशासन सारी तैयारियों को मूर्त रूप देने में जुटा हुआ है ताकि प्रधानमंत्री की सभा निर्विघ्न संपन्न हो जाए। republic-hindi.com के लिए कुमार कृष्ण, मोकामा।